हाय रिया, जो मैम ने होमवर्क दिया था वो पानी। थैंक यू यार, कैसी बातें करी है, मुझे कौन याद करेगा। वैसे अगर हमें कोई याद ही नहीं करता तो फिर हिचकी क्यों आती है? मैम से पूछ के आते हैं। हाँ भाई हाँ, बिल्कुल सही जगह पर आए हो। और मुझे पता है तुम्हारी तरह काफी सारे बच्चों को ये कॉन्सेप्ट नहीं पता होगा। देखो, तुम्हें कोई याद नहीं करता, एक्चुअली में इसके पीछे साइंस है। हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम में नीचे एक डोम शेप की मसल होती है जिसे बोलते हैं डायफ्राम। जब तुम बहुत जल्दी जल्दी खाने लग जाते हो या फिर बहुत स्पाइसी खा लेते हो तो डायफ्राम फड़फड़ाने लग जाता है, यानी कि उसमें स्पैज्म हो जाता है। और इस स्पैज्म को कंट्रोल करने के लिए ट्रेकिया के ऊपर जो ढक्कन होता है जिसे हम बोलते हैं एपिग्लॉटिस, वो बंद हो जाता है। अब ढक्कन के बंद होते ही क्या होता है, जब हमारे पास कोई अंदर इनहेल होकर गैस जाती है तो वो इस ढक्कन से टकराती है और उसके टकराने की वजह से हिचकी आती है। तो बेटा, तुम्हें तो दुनिया में बस एक ही चीज याद कर सकती हो और वो है तुम्हारे एग्जाम्स। उसके अलावा कोई तुम्हें याद नहीं कर रहा। ये सारी है साइंस की कहानी। ऐसे इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट्स को जानने के लिए सब्सक्राइब कर लो चैनल को।